स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो और हमारे चैनल हुसैन इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर। आज की वीडियो में हम रिपेयर करेंगे एक तूफ़ानी पंखे को जिसमें कि दिक्कत है आवाज़ की। यानी कि हमें कस्टमर ने बताया है कि ये चलते वक्त ये बहुत ज़्यादा साउंड करता है, वो भी अजीब तरीके का, जिसके वजह से घर के अंदर बहुत ज़्यादा शोर हो जाता है जो कि अच्छा नहीं लगता है। तो ये आ गया है हमारे पास रिपेयर होने के लिए और हमें इसका दूर करना है साउंड, जो कि इसके अंदर एक ख़राबी है। तो वीडियो में जो है बने रहना, स्टेप बाय स्टेप देखते हैं इसमें क्या करना है हमें, और बहुत अच्छे से और बहुत ही सरल तरीके से हम इस पंखे को रिपेयर करेंगे। ठीक है। काफ़ी लंबे अरसे के बाद हमारे पास तूफ़ानी फ़ैन रिपेयर होने आया है, तो हमारा मोटिव है एक शानदार वीडियो बनाकर आप लोगों को अच्छे तरीके से कुछ नया दिखाना। तो सबसे पहले ले लेते हैं दो वायर जो कि सीरीज बोर्ड की हैं, और बारी बारी थोड़ा सा इसको चेक करेंगे कि इसके अंदर कैसा साउंड हो रहा है। ठीक है। आपको साउंड यानी कि इसकी आवाज़ दिखाना सुनाना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमें ये पता लग जाए कि अभी रुको। साउंड कैसा है। तो साउंड कुछ इस तरीके का है। ये साउंड कुछ ऐसा है कि अगर किसी के भी घर में कोई भी पंखा आवाज़ इस तरीके की करेगा, तो लाजमी है कि वो घर के अंदर बहुत ज़्यादा शोर होगा और बर्दाश्त नहीं होगा। तो इस परेशानी को दूर करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें थोड़ा सा बारीकी से इसको चेक करना होगा, यानी फिजिकली देखना है दिक्कत क्या है। तो यहाँ पर कमी जो है थोड़ी महसूस हुई है, तो देख लेते हैं। इसका जो सामने वाला बैरिंग है, ये जो बैरिंग है ये 62 0 या 61 02 है। ठीक है। ये पूरी तरीके से पंखे में लूज है, यानी कि ये जो आगे वाला हिस्सा है इसके अंदर पूरी तरीके से लूज है। ये देखो, दिख रहा है आपको? बैरिंग जो है पूरी तरीके से घूम रहा है, यानी कि बैरिंग नहीं घूमता है। बैरिंग का जो अंदर का हिस्सा होता है जिसके अंदर के ये राड लगी होती है ये घूमता है। बट यहाँ पर सारा का सारा बैरिंग घूम रहा है, तो कहीं ना कहीं दिक्कत हो सकता है इसमें है। तो ये जिस कस्टमर का है, उस कस्टमर ने हमसे ये कहा है कि यानी मिस्त्री साहब, मैकेनिक साहब, हमें कम से कम रुपए में इसको संभाल कर देना। तो हमें जो कमी दिखी है, पहले तो हम ये ट्राई कर लेते हैं इस बैरिंग को हटाकर एक सेकेंड हैंड बैरिंग लगाकर। ठीक है। सेम बिल्कुल इसी तरीके का एक पुराना बैरिंग इसमें डालेंगे और उसको लगाकर, यानी कि पहले देखेंगे, अगर वो अच्छे से काम करता है तो कस्टमर का कम पैसों में काम हो जाएगा, वरना इसमें नया बैरिंग लगाकर देखते हैं। तो बैरिंग लगाने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले तो इसको खोल लेना है। बट एक बात और यहाँ पर समझने की है, हर एक पंखे के अंदर अगर इस तरीके की आवाज़ आती है तो ज़रूरी नहीं उसका बैरिंग ही ख़राब होगा। यहाँ पर तो बाई चांस, यानी कि 1% यहाँ पर हमें बैरिंग का लगा था, बट यहाँ पर बैरिंग डालकर देख लेते हैं, क्योंकि ये एक फिज़िकली कमी है, नॉर्मल सी सामने ही दिख रहा है कि हाँ बैरिंग लूज है। ठीक है। तो ये वाला बैरिंग है, इसको हमें हटाकर सेकेंड हैंड दूसरा बैरिंग लगाना है, क्योंकि कस्टमर के पास इतना ज़्यादा बजट नहीं कि वो नया नया बैरिंग अफोर्ड कर पाए। यहाँ पर हमें थोड़ा सा नॉर्मली सा खर्चे में इसके अंदर सेकेंड हैंड बैरिंग लगाकर कस्टमर का काम चला देना है। और काम भी ऐसा चलाना है, यानी कि 1 या 2 दिन चला और फिर ख़राब नहीं। काम इस तरीके से करना है जिससे एक सीज़न तो कम से कम निकली जाए। हमने पुराना बैरिंग लगा दिया है और अब इसको कस लेते हैं, यानी कि इसको दोबारा से जैसा था वैसा ही कर लेते हैं, क्योंकि हमें अब चेक करना है। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पर आपको समझना है, यहाँ पर हमें इस बैरिंग में ख़राबी इसलिए ज़्यादा लगी है क्योंकि आवाज़ जब हमने इसको चलाकर देखा, यानी कि चलाकर इसको जब चेक किया, तो हमें ये महसूस हुआ कि कहीं ना कहीं आगे से ही इसकी साउंड प्रॉब्लम है, यानी कि जो आवाज़ कर रहा है ये अजीब तरीके की कहीं ना कहीं आगे के हिस्से से आ रही है। तो कभी कभी होता क्या है, जब आपके पास कोई भी चीज़ रिपेयर होने आती है तो सबसे पहला काम मैकेनिक का होता है उसको पहले ढंग से चेक करना, देखना, और वहीं पे हाथ रखना जहाँ पर उसको महसूस हो कि हाँ ये कमी है। ऐसा नहीं कि आप अब उल्टे सीधे तरीके से किसी की चीज़ को खोला बांधी करोगे, तो उससे होता क्या है, आपका नुकसान नहीं होगा बट जिसकी ये चीज़ है उसका अच्छा खासा नुकसान हो जाता है, क्योंकि आप बारी बारी चेक करोगे उल्टे सीधे तरीके से तो चीज़ में कमी बढ़ती चली जाती है, यानी कि कम होने की जगह काम खराब हो जाता है। तो यहाँ पर हमने जो है जितनी भी अच्छाई से देखने की ज़रूरत थी वो सारा काम किया। पंखे को जहाँ तक कोशिश थी वहीं तक चेक किया बढ़िया तरीके से, और उम्मीद भी है,
उम्मीद है कि ये बेरिंग जो हमने डाला है इसको डालने के बाद पंखा अमूमन बहुत अच्छे तरीके से चलेगा, क्योंककि ये जो बेरिंग लूजिंग जो थी हमें लूजिंग ही दूर करना थी, और हमने जो बेरिंग डाला है उससे लूजिंग 99% जो है दूर भी हो गई है। तो अब जो प्रोसेस पहले किया था उसी प्रोसेस से अब दोबारा से पंखे को चेक कर लेते हैं और अब देखते हैं कि इसके अंदर कितना बदलाव हुआ है। तो यहाँ पर जो है काफ़ी बदलाव आ गया है। साउंड ना के बराबर ही है, बिल्कुल जिसे मान सकते हैं ख़त्म हो चुका है। अच्छा, एक चीज़ और, सारा साउंड बिल्कुल ख़त्म भी नहीं हो सकता क्योंकि पंखा काफ़ी पुराना हो चुका है, एंड साथ में हमने जो बैरिंग डाला है वो भी पुराना ही डाला है, नया नहीं डाला है। नए के लिए कस्टमर ने सख्त मना कर दिया था क्योंकि वो इस खर्चे के उठाने के अफोर्ड नहीं है। तो हमने जो है जितनी गुंजाइश थी उस गुंजाइश से काम कर दिया है, बहुत अच्छे से यहाँ पर जो फ़ैन को तैयार करना होता है वो कर दिया है। तो अब जो है थोड़ा सा पर लगा लिए हमने, जो इसके ब्लेड हैं, यानी कि पर कसने के बाद भी एक दो बार चलाकर चेक करना होता है यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत अच्छे से हमारा फ़ैन जो है चल रहा है, काम कर रहा है। बट अब आप कहेंगे कि साउंड, तो जब हम पंखा चलाते हैं तो उसकी हवा हवा के सामने साउंड रिकॉर्ड नहीं होता है, इसीलिए हमने भी नहीं किया है। तो वीडियो काफ़ी अच्छी बनाने की कोशिश थी और वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल भी है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, आपके शेयर से हो सकता है किसी और को भी अच्छी जानकारी मिल जाए। जो भी पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करना।